बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब। तो आज हम बना रहे हैं पोटैटो चिली की रेसिपी। ये बहुत ही यूनिक और बहुत ज़्यादा रेस्टोरेंट में बिकने वाली ये रेसिपी है और बहुत एक्सपेंसिव बिकती है। वो आप बहुत ही कम प्राइस में घर में बना सकते हैं। उसके लिए हमने 5 अदद पोटैटो लिए हैं। पोटैटो को हम अच्छे तरीके से वॉश करके इस तरीके से पोटैटो को छील लेते हैं और बाद में इसको फ्राइज़ की शेप में कट करेंगे। व्यूअर्स, आप देख सकते हैं सारे आलुओं को हमने अच्छे तरीके से वॉश किया है, अगेन से वॉश किया है छीलने के बाद। और अब हम करते हैं इसको कट। अगर आप चाहें तो थोड़ा मोटा भी आलुओं को कट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो फ्राइज़ की शेप में थोड़ा बारीक भी कट कर सकते हैं, नो इशू। आलूओं को हमने अच्छे से शेप दे दी है और अब हम इसको ठंडे पानी में डिप करेंगे और एक बार फिर से आलूओं को वॉश करेंगे। थोड़ा सा आलू को हम इस तरीके से मसलेंगे और फिर दोबारा से आलुओं जो पानी है वो हम चेंज करेंगे। ये देखिए, आप नीट एंड क्लीन और साफ़ सुथरा पानी है। और अब हम करेंगे इसके ऊपर कोटिंग। आप किस चीज़ की कोटिंग करेंगे वो आप देखिए। ये पोटैटो है हमारे पास और सबको हम किसी खुले बर्तन में, किसी ट्रे में या किसी भी बर्तन में इसको फैला देते हैं। आलूओं को बिल्कुल खुश्क नहीं होना चाहिए, थोड़ा थोड़ा वेट होना चाहिए ताकि इसके ऊपर हम जब कोटिंग करेंगे, ऊपर कोई मसाला वगैरह जब ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे तो इसके ऊपर चिपक जाएगा। तो अब बारी आ गई आलूओं पे कोटिंग की। सबसे पहले हम इस पर कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे, तकरीबन 3 से 4 टेबल स्पून। और 3 से 4 टेबल स्पून इसके ऊपर हम बेसन का ऐड करेंगे। वन टीस्पून जाएगा नमक, और नमक आप हस्बे ज़ायक़ा डालिएगा जितना आपको पसंद हो। 1 से 1.5 टेबल स्पून चिकन पाउडर, और इसमें थोड़ी सी काली मिर्चें पिसी हुई ऐड की हुई हैं। ये सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से साथ हम मिक्स करेंगे, आलुओं पे कोट करेंगे, अच्छे तरीके के साथ इसको मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। वन टीस्पून चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, कुटी हुई लाल मिर्च, और सारी चीज़ों को हम सारे मसालों को आलुओं के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि आलुओं के ऊपर ये सारे जितनी भी चीज़ें ऊपर से स्प्रिंकल की हैं सारी चीज़ें आलुओं के ऊपर अच्छे से चिपक जाएं। तो बस आप देख सकते हैं जो फ्राइज़ थी वो अगेन से वेट हो गई है, तो हम दोबारा इसके ऊपर जो कॉर्नफ्लोर है और बेसन है दोबारा से स्प्रिंकल करेंगे ताकि ये ड्राई हो जाए और बेसन कॉर्नफ्लोर से थोड़ा सेपरेट हो। और ऐसे अगर हम इसे बनाएंगे तो बहुत ही क्रिस्पी ये बनेगी, और हमें क्रिस्पी ही ये फ्राइज़ चाहिए।
तो ये फ्राइज़ हमारी फ्राई होने के लिए रेडी हो गई है। ऑयल को हमने मीडियम फ्लेम पे गरम किया है। पहले एक फ्राइज़ डाल के चेक किया है कि ऑयल कितना गरम हुआ है। ऑयल को हमने फुल गरम करना है, फिर इसमें फ्राइज़ ऐड करनी है और इन सारी आलूओं को एक दूसरे के दूर दूर रखना है ताकि ये चिपके ना। जैसे एक दूसरे के साथ चिपकेंगे तो इसके ऊपर लगा हुआ मसाला जो है वो उतर जाएगा, इसलिए हम एहतियात से इन सब को एक दूसरे से साइड साइड पे रख रहे हैं। और थोड़ा सा एक साइड से ये पकेगा, थोड़ा सा लाइट ब्राउन होगा तो ही इसकी हम साइड चेंज करेंगे। टू स्टेप में हमारी फ्राइज़ फ्राई हो चुकी है और अब हम दोनों स्टेप्स में जो फ्राइज़ फ्राई किए हैं उन सबको अगेन से कढ़ाई में फ्राई कर रहे हैं ताकि ये मज़ीद क्रिस्पी रहें। और बाकी हम इसका काम स्टार्ट करते हैं। इसमें जो प्यूरी टाइप हम बनाएंगे मसाला, जिसमें ये ऐड होगा चिली मसाला जो हम बनाने जा रहे हैं। ये देखेंगे वही ऑयल है जो हमने जिसमें फ्राइज़ फ्राई की है। बिल्कुल थोड़ा सा 1 से 2 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल है और उसमें 1 लहसुन का जवा, 1 कली लहसुन की हम ब्रेक क्रश करके ऐड कर लेंगे। आप बटर भी ऐड कर सकते हैं कुकिंग ऑयल की जगह पे। अगर आप बटर डालना चाहें तो आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम जो गार्लिक है इसको लाइट सा ब्राउन करते हैं और फिर इसमें जाएगा 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर और ½ टीस्पून नमक। नमक आप हस्बे जायका भी ऐड कर सकते हैं। कॉर्नफ्लोर थोड़ा सा हमने इसमें डाला है और थोड़ी सी काली मिर्चें इसमें मिक्स की हुई हैं। इन सबको हम एक साथ फ्राई करते हैं। ज़्यादा फ्राई नहीं करना, बस लाइट सा इसको फ्राई करेंगे। वन टीस्पून अगेन से इसमें चिली फ्लेक्स जाएगी, कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ा सा पानी ऐड किया। अब 1 टेबलस्पून इसमें हम सोया सॉस ऐड कर रहे हैं। दोबारा अच्छे से हम मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं इसमें जो कॉर्नफ्लोर था वो ये जम गया है, लेकिन डोंट वरी, कोई ज़रूरत नहीं है परेशान होने की। इसमें थोड़ा हम पानी जब डालेंगे तो दोबारा ये अच्छा सा पेस्ट बन जाएगा। फोर से 5 टेबलस्पून टोमेटो केचप, 1 टीस्पून विनेगर,
चिली सॉस हमारी रेडी हो चुकी है और इसमें क्रिस्पी सी फ्राइज़ भी हमने ऐड कर दी है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, तकरीबन हमारी रेसिपी बनके रेडी है। अब लास्ट में हम चिली पोटैटो के ऊपर सफ़ेद तिल स्प्रिंकल करेंगे और अगर आपको ये पसंद है तो आप ऐड करिए, अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब अगेन से हम सफ़ेद तिल के साथ चिली पोटैटो को मिक्स करेंगे और हमारी रेसिपी जो फाइनल है इसको डिश आउट करते हैं हम। और आप मुझे बताइएगा आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।